નમસ્કાર મિત્રો એજી એજ્યુકેશન ગુજરાતી ચેનલ માં આપનો હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો ચેનલ ને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો ને લાઈક કરો અને શેર કરો આજે જોઈશું મિત્રો ધોરણ સાત સ્વધ્યન બૂથી એકમ નંબર 2 નું સોલ્યુશન એકમ નું નામ છે તબ યાદ તમારી આતી હે તો અહીંયા આપણે સોલ્યુશન કરીશું प्रथम प्रश्न प्रश्न एक छे चिड़िया खुशी के गीत कब गाती है तो सुबह में बीजू सुबह होते ही कलियां कैसे मुस्कुराती है तो दरवाजे खोल करके उपवन कैसे दिखाई देते हैं तो हरे भरे चौथे सृष्टि की रचना करने वाले क्या कहलाते हैं तो भगवान प्रभु और परमात्मा ये तीनों अवश्य पांचवा सुबह शब्द का विलोम शब्द शाम छठो है शीतल शब्द का समानार्थी शब्द ठंडा प्रश्न नंबर एक ब निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को पूर्ण कीजिए जब बहुत थिकर इन्हें याद तुम्हारी आती है त्या सुधी अपने कार्य पंक्ति पूर्ण करवाने से जब बहुत शुभ चिड़िया उठकर कुछ गीत खुशी के गाती हैं कलियां दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती हैं खुशबू की लहरें जब घर में बाहर आ दौड़ लगाती हैं है जग के सिरजनहार प्रभु तब याद तुम्हारे आते हैं और इधर अपने कार्य पंक्ति पूर्ण करवाने से प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए प्रश्न जवाब लखवा तो या... प्रश्न पहलो प्रकृति के मनोहर दृश्य देखकर कवि को किसकी याद आती है तो उत्तर लखीशु कवि को प्रकृति के सभी तत्वों को देखने पर प्रभु भगवान प्रभु की याद आती है प्रश्न बे कवि को भगवान की याद कब और क्यों आती है तो कवि को प्रकृति के सभी तत्वों के देखने पर भगवान की याद आती है क्योंकि प्रकृति के हर एक तत्व को भगवान ने बनाया है और इसलिए भगवान की याद आती है प्रश्न नंबर त्राम बारिश कम होने पर क्या होता है बारिश कम होने से अकाल की स्थिति हो जाती खेत में कोई फसल नहीं होती पानी की बहुत बड़ी समस्या होती है चौथे तो बारिश आने से वातावरण में क्या क्या बदलाव आते हैं तो लखी की बारिश आने से वातावरण खुशनुमा होता है हमारे चारों ओर हरियाली छा जाती है किसानों में खुशी फैल जाती है आते अपने उत्तर लखी सकिए आगे प्रश्न जो प्रश्न नंबर पांच सुबह होते ही वातावरण में क्या क्या परिवर्तन दिखाई देते हैं तो उत्तर लखी सकिए कि सुबह होते ही वातावरण में ठंडी हवा चलने लगती है पक्षी चहचहाने लगते हैं सीरे निकलता है और चारों ओर उजाला फैल जाता है छठो प्रश्न धरती पर मनोहर दृश्य कब दिखाई देते हैं उत्तर धरती पर मनोहर दृश्य सुबह में और जब बारिश आती है तब दिखाई देते हैं आ रीते अपने जवाब लखी सकिए प्रश्न नंबर त्रन अ निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द देकर किसी एक शब्द का उपयोग कर वाक्य लिखिए तो यहाँ शब्द आप समानार्थी शब्द बोबे लख्य बना कोईप एक शब्द न तो पेलो शब्द है पानी तो समानार्थी शब्द थे चल वारी वाक्य नदी का जल बहुत साफ है हवा वायु पवन वाक्य सुबह में ठंडी ठंडी हवा आती है शब्द से सूरज तो रवि दिन वाक्य रवि उदय होते ही उजाला हो जाता है राजा तो भूपति नरेश वाक्य राजा अपने प्रजा की रक्षा करता है शब्द से रात तो रात्रि निशा वाक्य रात को तारे आसमान में दिखाई देते हैं शब्द से आसमान तो आकाश गगन पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं शब्द से सुबह तो प्रभात सुबह का समय सुभावना होता है शब्द से शाम तो संध्या सायंकाल वाक्य सायंकाल को सूर्यास्त हो जाता है शब्द से दुनिया तो जगत जग विश्व भगवान की मर्जी से हम इस दुनिया में आए हैं। शब्द तो से से खुशबू खुशबू तो फूलों मिलती है। करिए प्रश्न नंबर चार नीचे दिए उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए वचन परिवर्तन करने एक वचन आप बहुवचन करवा અને બંને વાક્ય બનાવવાના તો અહીંયા ઉદાહરણ આપ્યું છે સાડી તો સાડીયા વાક્ય પ્રયોગ છે મેરે પાસ સાડી હે મેરે પાસ સાડીયા હે એ રીતે આપેલા શબ્દોનું બહુવચન કરી અને વાક્ય પ્રયોગ કરવાના છે પેલું છે કિતાબ તો કિતાબે વાક્ય પ્રયોગ મેરે પાસ કિતાબ હે મેરે પાસ કિતાબે હે અહીંયા ધ્યાન રાખવાનું બહુવચન કરીએ ત્યારે હે ઉપર અનુસ્વાર કરવો જરૂરી છે સંતરા તો સંતરે

तो रास्ता तो रास्ते वाक्य प्रयोग ये रास्ता छोटा है ये रास्ते छोटे हैं। यह नो ये थे रास्ता रास्ते थे अनुस्वार आपसे पेंसिल तो पेन्सिले वाक्य प्रयोग मेरे पास एक पेंसिल है मेरे पास कई पेन्सिले है खिलौना तो खिलौने वाक्य प्रयोग बच्चे के पास एक खिलौना है बच्चों के पास कई खिलौने

दमन तो दायरा रहा राही कीर्ति तो कीर्तन दरम्यान तो दर्मेंगिरी אבי રીતે આપને શબ્દ કૃષ્ણ માં આ શબ્દ આપેલા છે એની તરત જ પછીનો શબ્દ આવતો લખવાનો છે પ્રશ્ન નંબર 6 અ કોષ્ટક મે دیے گئے શબ્દ કે આધાર પર પ્રશ્ન વાક્ય બનાઈએ અહીં આપેલા છે એના ઉપર પાછળ કૌંસમાં આપેલા શબ્દના આધારે આપણે પ્રશ્ન બનાવવાનો છે पहलू से हमें दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए में पहले शब्द क्या है तो क्या प्रश्न बना बना तो हमें दिन में दो बार क्या करना चाहिए प्रश्न प्रश्न चिन्ह जरूरी है बीजु गीता को फूलों का गुलदस्ता सीता ने दिया किसने किसने प्रश्न बना गीता को फूलों का गुलदस्ता किसने दिया सुरेश और उसके साथ ही मैदान में खेलने जाते हैं कहा या कहा थी कि सूर्य स्वर उसके साथ ही कहाँ खेलने जाते हैं चौथों तो, केविन चित्रकारी कर रहा है तो शब्द कौन से कौन थी बना वीशु? कौन चित्रकारी कर रहा है पांचव नैन्सी सुबह उठकर पाठशाला जाते हैं तो कब कब थी नैन्सी कब पाठशाला जाते हैं छठों से सात्विक दीदी से गुस्सा हो गया किस से सात्विक तो किससे गुस्सा हो गया हरिदय अपने लखी सकू सकी सात्मक कीर्तन सबके साथ अच्छा व्यवहार करता है तो कौशमा पहले शब्द कैसा है कैसा व्यवहार कीर्तन सबके साथ कैसा व्यवहार करता है, है। आठ मुख गृह कार्य सॉरी गृह कार्य पूर्ण होने से तन्मय खुश है क्यों क्यों थी बना तन्मय क्यों खुश है आ रीते अपने प्रश्न बनाना है आप शब्दों पर थी प्रश्न नंबर छ सही वाक्य સામે સાચા વાક્યની સામે ખરા નિશાની કરીશું તો પેલું છે એમાં ત્રીજા નંબરમાં જે વાક્ય આપ્યું છે એ સાચું છે ભૂખી બીજું છે એમાં પ્રથમ નંબરનું વાક્ય સાચું છે કપડે અલમારી દઉં ત્રીજું આપ્યું છે એમાં પ્રથમ નંબરનું સાચું છે આકાશ મેં પક્ષી ઉડ રહે હે ચોથું છે એમાં ત્રણ વાક્યમાંથી ત્રીજું વાક્ય સાચું છે બચ્ચા મેજ પર બેઠા હે પાંચમા માં માં ને સબકુ બોલાયા तो ये बाकी साचु प्रश्न नंबर निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखी है पंक्ति ना भाव अपने लखवा पंक्ति कलिया दरवाजे खोल खोल जब दुनिया पर मुस्काती है तो उत्तर लखी सकिए अपने सुबह होने पर कलिया भी जैसे नींद से जाग उठती है उनकी बंद पंखुड़ियों खुलने लगती है वे मानो सोने वालों पर मुस्काती है और कहती हैं कि हमारी तरह तुम भी हसो मुस्को बीजो ने जब चमचम बूंदे गिरती हैं, बिजली चमचम कर जाती है।, है उत्तर वर्षा ऋतु में बादल बरसने लगते हैं तब पानी की बूंदे चमचम की आवाज करती हैं। ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य कर रही हो उस समय बिजली भी चमकती है अपना पवार्थ लखी सकी मित्रों એજ્યુકેશન ગુજરાતી ચેનલ નો વિડિયો ગમ્યો હોય તો લાઇક કરો ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને બીજા વિદ્યાર્થી મિત્રોને ઉપયોગી થાય એટલા માટે શેર કરો ધન્યવાદ આભાર